सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो प्लीज आप लोग सब्सक्राइब कर लो यार। हम लोग जो है वो 1000 सब्सक्राइबर के हम लोग बहुत ज्यादा करीब है, तो प्लीज आप लोग जल्दी से कर लो। सो हेलो गाइस एंड वेलकम टू अनदर ब्लॉग। ये वाली बाइक है बजाज B15 और आज से लगभग 2 दिन पहले मैंने अपने बाइक में बेसिकली डलवाया है मोतुल का 3100 20W50 सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल। मैंने लिया है ये मोतुल का, है ना, जो मैंने अपने बाइक में जो लास्ट टाइम जो पड़वाया था। तो चलो अभी इसको भी अपने बाइक में भी डलवा के देखते हैं और देखते हैं भाई क्या फर्क पड़ता है। अब इससे पहले वाला जो इंजन ऑयल जो मेरे बाइक में पड़ा हुआ था ना, वो वाला इंजन ऑयल बेसिकली मोतुल का 5100 था, है ना, 20W50 सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल। सो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बेसिकली अपने खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से आप लोगों को बेसिकली 3100 में और 5100 के बीच में मैं आप लोगों को जो है वो कंपेयर में करके बताऊंगा कि मुझे दोनों में मुझे कैसी मुझे फीलिंग आई, परफॉर्मेंस के बेस पे, माइलेज के बेस पे, है ना, और स्मूथनेस के बेस पे। सो चलो गाइस लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो अगर आप लोगों को परफॉर्मेंस की अगर बात करो तो 3100 में और 5100 में मुझे कोई भी डिफरेंस परफॉर्मेंस में तो ऐसा नहीं लगा है ना। मुझे लगभग परफॉर्मेंस दोनों ही इंजन ऑयल की मुझे बराबर लग रही है। सो परफॉर्मेंस के मामले में दोनों इंजन ऑयल जो है वो लगभग वो सेम है। 5100 मोतुल का ये हल्का सा एकदम थोड़ा सा एकदम ज्यादा परफॉर्मेंस देता है इन कंपेयरिंग टू 3100 और वो भी हायर स्पीड में। सो अगर आप लोगों को परफॉर्मेंस का कंपेरिजन करना चाहते हो मोतुल 5100 और मोतुल 3100 में, तो कुछ भी नहीं है, मतलब ना के बराबर है। मुझे कुछ भी फील नहीं हुआ कि 5100 में मुझे कुछ ज्यादा परफॉर्मेंस मिल रही है 3100 से, ऐसा बिल्कुल भी मुझे नहीं लगा, है ना। सो ये तो सबसे पहला कंपैरिजन हो गया। अभी हम लोग चलते दूसरे कंपैरिजन पे। जो दूसरा कंपैरिजन मैं इन दोनों के बीच में जो करना चाहूंगा, जो मुझे बेसिकली एक्चुअल में जो डिफरेंस पता चला है ना, वो मुझे पता चला है बेसिकली बाइक के इंजन स्मूथनेस में। मोतुल का 5100 वाला जो इंजन ऑयल है ना, ये मुझे थोड़ा सा ज्यादा स्मूथ लगा इन कंपेयरिंग टू मोतुल 3100, है ना, जो कि इस समय मेरी बाइक में इस समय पड़ा हुआ है। देखो मेरे बाइक में जब बजाज के जब इंजन ऑयल था, है ना, उसके बाद जब मैंने अपने बाइक में जब मोतुल को 5100 जब मैंने अपने बाइक में जब डलवाया था, तो मेरी बाइक बहुत ज्यादा स्मूथ हो गई थी। लेकिन जब मैंने अपने बाइक में जब 3100 डाला, तब मेरी बाइक में जो है वो ऑलरेडी 5100 इंजन ऑयल जो है वो पड़ा हुआ था, जो कि मतलब थोड़ा सा बेटर है। तो मुझे 3100 वाले इंजन ऑयल में स्मूथनेस जो है ना, वो 5100 वाले इंजन ऑयल से मुझे हल्का सा कम लग रहा है ना। मोतुल के 5100 वाले इंजन ऑयल में स्मूथनेस जो है वो ज्यादा है इन कंपेयरिंग टू मोतुल 3100। सो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो 3100 सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल है मोतुल का, है ना, ये स्मूथ नहीं करता है बाइक को। ये भी बाइक काफी तगड़े तरीके से स्मूथ कर देता है, लेकिन 5100 जो है वो थोड़ा सा ज्यादा स्मूथ है। सो ये तो डिफरेंस नंबर 2 हो गया। वाइब्रेशन में थोड़ा बहुत डिफरेंस है मोतुल के 3100 में और मोतुल के 5100 में, है ना, कि 5100 वाला जो है वो बाइक में वाइब्रेशन को एकदम स्मूथ कर देता है। सो ये तो कंपैरिजन नंबर 2 हो गया। अभी हम लोग चलते हैं कंपैरिजन नंबर 3 पे। जो कंपैरिजन नंबर 3 है, जो मैं बेसिकली करना चाहता हूँ कि मोतुल का जो 3100 इंजन ऑयल है ना, ये प्योरली कम्यूटिंग बेस के लिए बनाया गया है ना। मतलब अगर आप लोगों को अगर अपने बाइक को अगर सिटी में अगर चलाना है, नहीं तो आप लोगों को अपने घर से ऑफिस जाना है, ऑफिस से घर वापस आना है, मतलब सिटी में ही आप लोगों को जो है वो कम्यूट करना है, तब 3100 वाला इंजन ऑयल जो है वो काफी सही वो परफॉर्म करता है। लेकिन अगर आप लोगों को ये सोच रहे हो कि आप लोग अपने बाइक को अगर हाईवे पे अगर लेके जाओगे और कंटिन्यूअसली हाईवे पे चलाओगे, तो उसमें मुझे लगता नहीं है कि 3100 वाला उतना ज्यादा आप लोगों की बाइक को सपोर्ट करेगा जितना 5100 करता है, क्योंकि 5100 वाला वो बेसिकली सिटी के लिए भी है ना, और थोड़ा बहुत हाईवे के लिए भी है। लेकिन जो 3100 वाला है ये प्योर कम्यूटिंग बेस के लिए बनाया गया है कि मतलब आप लोग जो है वो अपने बाइक को सिर्फ सिटी में आप लोग चलाओ, कम्यूट करो, ज्यादा बेटर है। सो अगर मुझे अगर अपने बाइक को हाईवे पे अगर लेके जाना है ना, तब मैं अपने बाइक में 5100 या फिर 7100 में अपने बाइक में मैं डलवाऊंगा मोतुल का 20W50। नहीं तो अगर मुझे अगर सिर्फ अगर सिटी में अगर कम्यूट करना है, तब मेरे लिए तो 3100 मोतुल का 20W50 इंजन ऑयल जो है वो मतलब पर्याप्त है, इनफ है मेरे लिए। क्योंकि देखो सिटी में क्या होता है ना, मेरे कहने का ये मतलब है कि हम लोग जो है वो ज्यादा स्पीड में हम लोग सिटी में नहीं चलते हैं, है ना, और कंटिन्यूसली हम लोग नहीं करते हैं। हाईवे का रन में डिफरेंस क्या होता है कि हाईवे का रन जो होता है वो कंटिन्यूसली होता है, सिटी में वो हाल नहीं होता। सिटी में मान लो जैसे यहाँ पर रेड सिग्नल लग गया तो मुझे अभी रुकना पड़ेगा, है ना। तो इस चीज के लिए जो 3100 है वो बेटर है। हाईवे परफॉर्मेंस के लिए 7100 या फिर 5100 वाला जो है वो ज्यादा सही है, क्योंकि उसमें कंटिन्यूसली उसमें जो है वो ट्रेवल होता है। सो अब ये तो कंपैरिजन नंबर 3 हो गया। अभी हम लोग चलते हैं कंपैरिजन नंबर 4 पे। सो जो चौथा कंपैरिजन है ना, वो कंपैरिजन है बेसिकली माइलेज में क्या डिफरेंस आता है ना, 5100 में और 3100 में। सो देखो माइलेज
जो होता है ना, वो बेसिकली दो टाइप का माइलेज होता है। एक माइलेज होता है हाईवे वाला माइलेज और एक माइलेज होता है सिटी वाला माइलेज। तो हाईवे वाला माइलेज जो है वो अलग ही होता है ना। उसमें 3100 का तो उसमें कहीं पर भी उसमें आएगा ही नहीं, क्योंकि 3100 वाला जो इंजन ऑयल है वो बेसिकली वो हाईवे के लिए वो बनाया नहीं गया है ना। तो उसमें 3100 को उसमें डालने का मतलब ही नहीं बनता है। लेकिन अगर आप लोग अगर सिटी की बात करो, जो 3100 वाला जो इंजन ऑयल है ना, और 5100 वाला जो इंजन ऑयल है, ये दोनों इंजन ऑयल बेसिकली सिटी के लिए बनाए गए हैं। सो सिटी में 3100 और 5100 का जो दोनों का जो माइलेज है ना, वो लगभग वो सेम आएगा, है ना। अब मैं इतने कॉन्फिडेंस से मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो मुझे मेरे बाइक में बजाज में मोटूल का 5100 इंजन ऑयल अपने बाइक में डलवाने के बाद मुझे जो माइलेज मिला था ना, वो मिला था 60 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज, जो कि मतलब इस बाइक के हिसाब से एकदम टॉप एंड टॉप माइलेज है। और मोटूल के 3100 का माइलेज जो है वो अभी मैं निकाल नहीं सकता हूँ, है ना, क्योंकि ऑब्वियसली मुझे अभी 2 ही दिन मुझे बस हुए हैं मोटूल का इंजन ऑयल डलवाए हुए 3100। लेकिन मैं आप लोगों को अपने राइडिंग एक्सपीरियंस से मैं आप लोगों को मैं थोड़ा बहुत बता सकता हूँ कि मेरे बाइक का जो माइलेज है वो ओवरऑल बेटर निकल के आएगा, है ना, क्योंकि मेरी बाइक जो है वो इस समय एफिशिएंटली वो चल रही है। सो मोटूल के 3100 का माइलेज और मोटूल के 5100 का माइलेज, मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई भी डिफरेंस जो है वो माइलेज के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि दोनों इंजन ऑयल की बेसिकली परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम है, इंजन स्मूथनेस भी ऑलमोस्ट सेम है। तो मुझे नहीं लगता है कि माइलेज पे कोई डिफरेंस पड़ेगा, क्योंकि मेरे बाइक में जो है वो जब बजाज के जब इंजन ऑयल जब पड़ा हुआ था ना, उस समय भी मेरे बाइक का जो माइलेज था वो ठीक ठाक मुझे मिलता था, है ना, 50-55 मुझे मिलता था आराम से। तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि 3100 वाले इंजन ऑयल में मेरे बाइक का जो माइलेज है वो कम होगा या फिर गिरेगा, है ना, ऐसा मुझे ऐसा नहीं लगता है। अगर मुझे अगर कम अगर माइलेज मिलता है तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। अगर मुझे अगर 5100 के कंपैरिजन में अगर कम अगर माइलेज नहीं मिलता है ना, मुझे अगर 60 माइलेज अगर मिलता है तब भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। बेसिकली यूट्यूब पे कम्युनिटी पोस्ट होती है ना, मेरे कम्युनिटी पोस्ट को आप लोग चेक आप लोग करते रहना, है ना, तो वहाँ पर आप लोगों को जो है वो अपडेट मिल जाएगी। तो चलो गाइस, मैंने अपने बाइक में 5100 भी मैंने डलवाया, 3100 भी मैंने डलवाया। तो मैंने सोचा कि इस चीज के ऊपर एक वीडियो बना दे कि दोनों में मुझे डिफरेंस जो है वो पता चला। तो चलो गाइस, पॉलिटेक्निक चौराहा जो है वो कब तक बीत चुका है, मतलब मेरा घर आ चुका है। तो मैं भी क्या करता हूँ, मैं जाता अपने घर पे और आज के ब्लॉग को करता हूँ मैं यहीं पर ही खत्म। तो चलो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगेगी तो नीचे जो लाइक और सब्सक्राइब का जो बटन है उसको दबा देना। और अगर कोई भी सुझाव हो, कोई भी कमेंट हो, कुछ भी अगर लिखने का अगर मन कर रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, उस पर जाके लिख देना। तो चलो अभी मैं भी क्या करता हूँ, मैं जाता अपने घर पे और आज के ब्लॉग को करता हूँ मैं यहीं पर ही खत्म। तो चलो गाइस, बाय बाय, सी यू सून, सी यू टुमारो। हम मिलते हैं आप लोगों से कल। चलो गाइस, बाय बाय।